अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ तहसीन सकीना। मैं आ रही हूँ 8 जनवरी और 8 रजब उल मुरज्जब। ये जश्न पाक है, जश्न मौलूद काबा, और हम आ रहे हैं हसन अब्दाल। दरगाह पाक है सकी सैयद मासूम बादशाह मुशैदी काजमी, और जेरे सरपरस्ती है सैयद अम्मार हुसैन शाह, तालब दुआ सैयद अरशाद हुसैन शाह साहब। इंशाल्लाह मुलाकात होती है 8 जनवरी को और 8 रजब को इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज। से दुनिया को मेरा घर नजर आ